मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पैगंबर हैं और जो लोग उनके साथ हैं वो काफिरों के मुकाबले में तो सख्त हैं और आपस में रहमदिल। ऐ देखने वाले, तू उनको देखता है कि अल्लाह के आगे झुके हुए सर्वसुजूद हैं और अल्लाह का फजल और उसकी खुशनूदी तलब कर रही हैं। कसरत सुजूद के असर से उनकी पेशानियों पर निशान पड़े हुए हैं। उनके यही औसाफ तौरात में हैं और यही औसाफ इंजील में हैं। वो गोया एक खेती है जिसने